गाइस हम आए हैं सेक्टर 9 में डी ब्लॉक में। यहाँ बाइक रिपेयर करवाने आए हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पर क्या है कि आपको ना होलसेल रेट पर बाइक रिपेयरिंग हो जाएगी और जो मार्केट प्राइस से आप 40% तक अपना कॉस्ट बता सकते हैं। आपको यह सामान जितने भी स्पेयर पार्ट्स है वो भी मिल जाएंगे आपको सेक्टर 9 नोएडा में। आगे 150 शॉप है, आप देख सकते हैं। रिपेयरिंग कर दिया मेरे